नमस्कार दोस्तों, ज्यादा से ज्यादा हा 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 करने के लिए ये वीडियो लास्ट तक देखिए। जय एंटरटेनमेंट, जय मनोरंजन। हाय, नमस्कार दीदी और सज्जनों, आप सबका स्वागत है कौन बनेगा करोड़पति में। आज हमारे साथ बैठे हैं मिस्टर ब्यूटीफुल रेड अंडरवेयर। हाय, ये कैसा अजीब सा नाम है आपका। हाय ओ जी, ये तो मेरा इंग्लिश वाला नाम है जी। मेरा हिंदी वाला नाम तो सुंदर लाल चड्डा है जी। तो मिस्टर सुंदर लाल चड्डा जी, आपके साथ कौन आया है? हाय, मेरे पिताजी और मेरे बेटे के साथ आया हूँ जी। तो आपका बेटा क्या काम करता है? हाय, मेरा बेटा भी आपका बेटा जैसा ही है। मतलब आपका बेटा भी फिल्मों में काम करता है? हाय, अरे नहीं जी, मेरा बेटा भी आपका बेटा जैसा खाली बैठा है, जॉबलेस है जी। आह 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 आह, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। ये रहा आपका पहला सवाल आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे। हाय, अभिषेक बच्चन के पिताजी का नाम क्या है? हाय, आपके ऑप्शंस हैं ए अमिताभ बच्चन, बी मोगैम्बो खुशुआ, सी रामलाल और डी गब्बर सिंह। ये तो आसान सवाल है, आपको जवाब मालूम होगा। आपका क्या जवाब है? हाय, मुझे कैसे पता होगा, मैं थोड़ी ना उसका पिताजी हूँ। आपका क्या आंसर है? हाय, आंसर तो मुझे सी लग रहा है, लेकिन मैं कंफ्यूज हूँ। तो आप क्या करना चाहेंगे? हाय, मैं 50-50 यूज करना चाहूंगा जी। तो आपने चूज किया है 50-50। ओके कंप्यूटर जी, दो गलत जवाब को मिटा दें। अरे अभी भी डिफिकल्ट लग रहा है मुझे तो। इतना हार्ड सवाल पूछ लिया आपने। मैं फोन ऑफ फ्रेंड यूज करना चाहूंगा। आप किसको फोन करना चाहेंगे? हाय, मैं जया बच्चन जी को कॉल करना चाहूंगा। ओके कंप्यूटर जी, जया बच्चन जी को फोन लगाया जाए। हेलो हेलो जया जी, मैं अमिताभ बच्चन बोल रहा हूँ कौन बनेगा करोड़पति से। हमारे एक कैंडिडेट मिस्टर सुंदरलाल चड्डा जी आपसे कुछ हेल्प लेना चाहते हैं। ओके, और आपका समय शुरू होता है अब। नमस्ते जया बच्चन दीदी, क्वेश्चन बताइए। क्वेश्चन है अभिषेक बच्चन के पिताजी का नाम क्या है? ओके, अभिषेक बच्चन के पिताजी का नाम क्या है? लेकिन आप पहले ऑप्शंस तो बताओ। बच्चन सर की तबीयत अचानक खराब होने के कारण अब नाना पाटेकर जी केबीसी को होस्ट करेंगे। करोड़पति बनने आ गई लालची औरत, कितना लालच भरा है तेरी आंखों में। एक पति को संभाल नहीं सकती, करोड़पति बनने आ गई। पहला सवाल बता, मेरी उम्र कितनी है? ए 40 साल, बी 45 साल, सी 50 साल या डी 55 साल? बहुत हार्ड क्वेश्चन है जी। मैं लाइफलाइन फोन ऑफ फ्रेंड यूज करना चाहूंगी। फोन ऑफ फ्रेंड? क्यों आई है यहाँ पर? कौन है तू? तेरी पहचान क्या है? क्यों मैं तुझसे सवाल कर रहा हूँ? गुस्सा करा मेरे दिमाग में। इससे सवाल का जवाब मांगे, उससे क्या मिलेगा? कुछ नहीं। भगवान ने जवाब दी, लगे मांगने, इससे मांगो उससे मांगो। आदत पड़ गई तुम्हारे हाथ फैलाने की, कब सुधरोगे? एक कलम वाली बात बता इसको। अभी बता मेरी उम्र कितनी है? बताती हूँ, डराते क्यों हो? इसका आंसर है सी 50 साल। सही जवाब। कैसे बता? मेरे पति का उम्र है 25 साल और वो आधा पागल है। तुम पूरे पागल हो, तो तुम्हारा उम्र होगा 50 साल।